across this project, and we just found it interesting to go with a film that offers about their thoughts. We're not questioning activity, but we are questioning the thought. Are we thinking in the right direction? That's it. Thank you very much. Now, let us get to the core. Shri Raghavesh Asthana ji, who has been working with Mr. Kohim. He has been working with Mr. K. Balachandar, Mr. T. Ramarao. This film, he is also a very important person we would like to introduce is Mr. Ashok Sharan. Arkan, my home state, and shoot over here. I can guarantee you, nothing will go wrong. झारखंड भी जाकर हम लोग शूटिंग करने वाले हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि खासकर इन दिनों के लिए ये बड़ा हेयर रेजिंग एक्सपीरियंस हो। रजनीश ने और हितेश ने मुझे कहानी सुनाई है और जो ओरिजिनल फिल्म है जिस पर ये आधारित है उसका जिक्र भी किया एंड मुझे कैरेक्टर काफ़ी जैसा इन्होंने कहा इंटेंस लगा और कॉम्प्लेक्सिटी भी है और मेन मुद्दा जो एक है कि एक डॉक्टर है और एक नक्सलाइज डॉक्टर का प्रिंसिपल है कि मैं किसी की भी जान बचाऊंगा फिर वो चाहे क्रिमिनल क्यों ना हो नक्सलाइज का प्रिंसिपल है कि मैं किसी की भी जान ले लूंगा फिर वो चाहे मासूम भी क्यों ना ये जो अपोजिंग एक्सट्रीम्स हैं विचारधाराएं ये जब टकराती हैं वो कहानी है और बड़े सरल तरीके से कही गई कोई बड़े फिलोसॉफिकल लेवल पर क्वेश्चन नहीं उठाए गए आम बातचीत और ऑलमोस्ट एक थ्रिलर का फॉर्मेट पूरा आइडिया मुझे अच्छा लगा उम्मीद करती हूँ कि भाई मैं कर पाऊँगा प्लस उन्होंने कहा कि मान सर इट्स एन ऑनर सच अ सीनियर एंड टैलेंटेड वंडरफुल एक्टर तो उम्मीद करता हूँ कि जब हमारी तलवारें टकराएंगी बिजलियाँ चमकेंगी Usually I don't like talking a lot about films before they are made because obviously the film has to stand on its own merits. But I agree with what Raghavesh said a little while ago that a lot of projects have a habit of, you know, working out in their own time. So this is one such project. I feel very excited being part of it. Right from the 70s, I have done a lot of first films. And I like doing first films because there's a kind of energy among first-time directors which I find very exciting. So I'm really looking forward to this film, to doing yet another first film. Of course, the subject is very worthwhile. And what I liked when I read the script from these two was the fact that they were trying to tell the story or project the problem in a very serious and not in a sensational way. You all can see she's making a debut in this film as one of the Maoists here. So, can Ashima, your thoughts? It's my first film. I'm humbled to be a part of it. I feel very strongly for the plot. Like I said before, I have only done this because Rajneesh came up to me and said, I'm making a film on Maoism, would you be interested? And that was it. I was like, yeah. And after I signed the film is when I came to know what is the character, how much is it, and what are the shades of it. I think just that one statement from him was enough for me to sign the film. Thank you. Now, the innocent face who is making a debut in this film, who will have a lot of interactions. During this, or all I can also able to thank Stella. Stella has been our pillar. And it's an honor to have the COB of ex-COB of Zoom with us. Thank you so much, Stella. Thank you so much, gentlemen. Thank you so much, gentlemen, for honoring us.
Last and not least, thank you all my friends for coming and blessing our poem. Thank you so much. Thank you so much. As we say in Jharkhand language, let's all say Johar. Johar. Karan. Thank you so much. Johar. Everyone in this camera here, sir, over here, everyone. Start from here. Now send. सर बात करें रेड कॉरिडोर क्या किरदार है इसमें किस तरह की फिल्म है अच्छा इसमें आई प्ले डॉक्टर हु इज रिटायर्ड एंड गोइंग टू लिव इन विलेज एंड ही इज लीविंग अ नॉर्मल लाइफ व्हेन सडनली अ यंग मैन कम्स इनटू हिज हाउस एंड किडनैप्स हिज वाइफ एंड देन ही रियलाइजेस दैट दिस पर्सन is leftist, is an ultra-leftist. So actually the film is a story of the relationship between these two people, this doctor and this young man who comes into the house, and how their relationship grows and how they influence one another. That is essentially what the story is. Aapke kirdaar ki baat kare. Mera to role wahi hai doctor ka, jiske ghar mein ye ladka nurse-like आता है फिर उन दोनों के रिलेशनशिप के बारे में ही एसेंशियली है ये थैंक यू सर आपका नाम अर्शिमा थापर फिल्म में अगर बात करें क्या किरदार है आपका क्या नाम है फिल्म में और फिल्म में कैरेक्टर का नाम कुमुद है आई थिंक ये एज यू कैन सी फ्रॉम द फोटोग्राफ आई एम प्लेइंग अ माउस आई थिंक फ्रॉम ऑल द कैरेक्टर्स ये यही एक कैरेक्टर है जिसके पास एक जेन्युइन रीज़न है अब वो रीज़न क्या है माओइस्ट बनने का इज़ वॉट यू विल फाइंड आउट वैन यू वॉच द फिल्म कैरेक्टर में लवली शेड्स हैं जो मैंने थोड़ा बहुत काम किया है आज तक उससे बहुत डिफरेंट है और काफ़ी एक्सपेक्टेशन है मुझे अपने आप से नाउ लेट्स सी हाउ इट गोस अगर बात करें रेड कॉरिडोर की एक नक्सलाइट पे फिल्म है तो आपके किरदार की अगर बात करें पूरा उसके बारे में क्या कहना चाहें कितनी तैयारी की थी आपने उसके लिए मुझे काफ़ी सारे लिंक्स और रेफरेंसेस दिए गए थे देखने के लिए जो उनके ड्रिल्स होते हैं वो जिस हिसाब से बात करते हैं उनकी जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो सब हमने देखा हमारे डायरेक्टर्स के साथ हमारे नरेशंस एंड रीडिंग्स हुए जहाँ हमें बताया गया कि हाउ वी आर सपोज टू कंडक्ट आवरसेल्व्स वी वेंट थ्रू ऑल ऑफ दैट वर्कशॉप्स एंड फ्रॉम माई एंड आई हैव जस्ट बीन ट्राइंग टू बी फिजिकली फिट क्योंकि काफ़ी एक्शन सीक्वेंसेस भी हैं फिल्म में आप इस फिल्म से शुरुआत कर रहे हैं बॉलीवुड में डेब्यू कर रहे हैं क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में कितनी खुशी है वो भी अलग किरदार में एक हाथ में गन है ऑनेस्टली मैंने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को ज्वाइन करने के बारे में कभी सोचा नहीं था मैं टेलीविजन कर रही थी और बहुत खुश थी ये पहली सीढ़ी है उम्मीद है कि आगे भी अच्छा ही होगा बॉलीवुड में टीवी की बात करें क्या क्या दे चुके हैं अभी तक आप मैं बड़े अच्छे कर चुकी हूँ मैं यह मोहब्बतें कर चुकी हूँ मैं क्राइम पेट्रोल का जो शक्ति मिल्स रेप केस एपिसोड था वो कर चुकी हूँ मैं गुमराह कर चुकी हूँ और मैं एक थिएटर ग्रुप से एसोसिएटेड हूँ जो हम चिल्ड्रंस प्ले करते हैं एंड जी फिलहाल इतना ही बात करें कि टीवी का झुकाव बॉलीवुड की तरफ हो रहा है सब टीवी के लोग बॉलीवुड में आ रहे हैं जी क्या कहना चाहेंगे उसके बारे में वेल अभी वो शोभित सुमित और निखिल काफ़ी सारे लोग हैं कई लोग हैं इस वक्त बॉलीवुड में टेलीविजन के आई थिंक अभी वो ब्रिज इतनी बड़ी बात नहीं रही टेलीविजन वालों को फिल्म करना क्योंकि लाइक यू सी सुशांत सिंह राजपूत बहुत बड़े नाम हैं अभी बॉलीवुड में आई थिंक वो डिफरेंस नहीं रहा अब अगर आप किसी एक स्टोरी में एक कैरेक्टर में फिट होते हैं तो सारे टेलीविजन के लोग विलिंगली कर रहे हैं बॉलीवुड वाले लोग विलिंगली उनको हायर भी कर रहे हैं So I think it's no longer that bigger deal to do it. आपने अगर किरदार की बात करें कितनी तैयारियां की थी क्योंकि टीवी से बिल्कुल हटके है फिल्म की अगर बात करें टीवी से बहुत हटके है टेलीविजन में आप एक किरदार सालों तक निभाते हैं आप आफ्टर अ पॉइंट वो ईजी हो जाता है क्योंकि आपको इन एंड आउट ऑफ द कैरेक्टर पता है
पर यहाँ पे वहाँ पे आपके पास बहुत मौका होता है कि आप ऐसे करना चाहें, आप ऐसे कर दें, पर यहाँ पे एज पर स्क्रिप्ट, एज पर डायरेक्टर ने, एज पर द राइटर ऐसा ही होता है। तो इनिशियली जब हमारी कुछ पहली रीडिंग्स थी, मुझे बहुत अजीब लगा वो कि अरे पर मुझे तो आदत है थोड़ा लाइन्स ऊपर नीचे करने की, तो हम करते रहते हैं टेलीविजन में, बट यहाँ पे इट टुक मी टाइम टू गेट इन टू दिस नेचर, बट इट वॉज फाइन। सुशांत सिंह जो है काफ़ी सीनियर हैं और काफ़ी मजे हुए आर्टिस्ट हैं, उनके बारे में क्या कहना है, काम करके कैसा उनके साथ में? ही इज़ वेरी कोऑपरेटिव, बहुत हम्बल हैं, बहुत ग्राउंडेड हैं, अब तक का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है। आई एम श्योर इट विल बी अ गुड शेड्यूल आगे भी। इसके अलावा और क्या रनिंग प्रोजेक्ट हैं आपके, इसके अलावा बात? इस वक्त रनिंग प्रोजेक्ट तो कोई नहीं है, मैंने अभी एक पायलट किया है जो उम्मीद है कि पास हो जाओ फौरन वो रनिंग हो जाए। थैंक यू सर। अगर बात करें आज फिल्म का प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, क्या कहना चाहेंगे, रेड कॉरिडोर क्या है? रेड कॉरिडोर सही मायनों में कहूँ तो जितना हमारे देश में जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं, जो कम से कम 3-4 प्रदेशों में पूरी बेल्ट एक बन गई है, उसे रेड कॉरिडोर कहा जाता है, ये ऑफिशियल टर्म है। और चूँकि हमारी पृष्ठभूमि जो है नक्सलवाद की पृष्ठभूमि है इस फिल्म, इसलिए फिल्म का नाम रेड कॉरिडोर रखा गया। और कहानी बेसिकली एक नक्सलाइट और एक डॉक्टर के बीच है, दो विपरीत विचारधारा के लोग, एक अपने प्रिंसिपल्स के लिए जान ले लेता है, एक अपने प्रिंसिपल्स के लिए जान बचाता है। तो ये जो लोग जब नज़दीक आते हैं, क्या बदलाव आते हैं इनकी ज़िंदगी में, ये कहानी है। सर क्या अगर बात करें इसे किरदार के लिए कितनी तैयारियाँ की आपने? भाई एक फिज़िकल तौर पर थोड़ा वज़न कम किया है, थोड़ा लीन डाउन हुआ हूँ, जितना होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया हूँ, बीच में थोड़ा बीमार पड़ गया, बट ज़्यादा तैयारी दिमागी तौर पर है, क्योंकि ये पूरी कहानी जो है विचारधाराओं की लड़ाई है, और फिज़िकल एक्शन से ज़्यादा मेंटल एक्शन ज़्यादा है फिल्म। कहानी जो है रिसर्च इनकी है, हमारे राइटर और प्रोड्यूसर्स की, उस रिसर्च के थ्रू गया हूँ, अभी कुछ लोगों से मिलने की कोशिश भी कर रहा हूँ जो एक्चुअल नक्सल्स हैं, यही सब तैयारी है भाई। नई लड़की है जी, आप काफ़ी मजे हुए आर्टिस्ट हैं, तो कैसा लगता है कि नए नए लड़के लड़के के साथ काम? देखिए फर्स्ट टाइमर्स के साथ मैंने काफ़ी काम किया है, कई लोगों की फ़र्स्ट फिल्म्स मैंने की हैं, और एक अलग ऊर्जा होती है, एक अलग जज्बा होता है, तो काम करने में मज़ा आता है। और नए लोगों के साथ बड़े अनुभवी लोग भी हैं, धृतिमान जी हैं, धृतिमान चटर्जी बड़े अनुभवी और टैलेंटेड कलाकार हैं, उनके साथ काम करने का मौका मिल रहा है। विद्या सिन्हा जी मजी हुई कलाकार हैं, उनके साथ काम करने का मौका मिल रहा है, तो दोनों ही आयाम हैं, नए लोग भी हैं और बड़े सीनियर वरिष्ठ लोग भी हैं। सर बात करें इसकी शूटिंग कहाँ कहाँ की जाएगी? जी कुछ शूटिंग तो हम लोग अभी करजत में कर रहे हैं, और कुछ शूटिंग एक्चुअल झारखंड का जो एरिया है आउटडोर जितना है वो हम वहीं पर करेंगे, एक्चुअल लोकेशंस पर। क्या रियल लोकेशन पे शायद शूट किया जाएगा? जी हाँ जी हाँ जी हाँ, और वहाँ प्रशासन और सरकार से भी बात हो गई है, क्योंकि सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, तो ऐसी उम्मीद जताई गई है कि हमें पूरी सुरक्षा प्रदान की जाएगी, बाकी तो वहाँ जाके ही देखेंगे यार। इसके साथ साथ आप क्राइम की स्टोरीज पे उस प्रोग्राम करते रहते हैं, तो आपके लिए काफ़ी ईजी भी रहेगा ये सब चीज़ें, क्योंकि ये चीज़ें आप? नहीं भाई, कहानी बताना और किरदार करना बड़ी दो अलग मुख्तलिफ चीज़ें हैं, और मैं किसी भी किरदार को आसान नहीं मानता हूँ, क्योंकि हर किरदार मुझसे बड़ा है, मुझे किरदार में ढलना है। उम्मीद करता हूँ कि मैं एक बार फिर से दर्शकों की अपेक्षाओं पर खरा उतर पाऊँगा। आपके किरदार की बात करें, कितना चैलेंजिंग था, क्या है? चैलेंजिंग है क्योंकि कॉम्प्लेक्स है, पढ़ा लिखा है लेकिन नक्सल विचारधारा में विश्वास रखता है, जान ली है इसने लोगों, ले भी सकता है, कौन मासूम है कौन नहीं है ये नहीं सोचता है। मेरा उद्देश्य है बदलाव लाना, खुद को देशभक्त मानता है, देशद्रोही नहीं मानता, लेकिन इस सब के साथ कहीं ना कहीं एक अंतर्द्वंद है, एक दर्द भी है उसके अंदर। सवाल जब खड़े होते हैं कि क्या तुम्हारी विचारधारा सही है, क्या तुम सही कर रहे हो, वो सवाल इसे झकझोरते भी हैं, तो वो जो कॉम्प्लेक्सिटी है, अंतर्द्वंद है, मेन मुद्दा वो निकल कर आ जाए, उसकी कोशिश है। जहाँ तक नक्सलाइट की बात की जाए तो लाल रंग से पहचाना जाता है जी, और लाल सलाम उनका एक जी स्लोगन है जी, पोस्टर का कलर भी पूरा लाल है जी, क्या बड़े ध्यान से रखकर बनाया गया जी? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जो पृष्ठभूमि है, जिस विचारधारा की बात हो रही है, जिस पर डिस्कशन है फिल्म में, अगर उसी का फ्लेवर आपको नहीं मिलेगा फिल्म के पोस्टर में, फिल्म की कहानी में, तो फिर फायदा क्या? रियल लाइफ में कभी आप अपना सामना हुआ है नक्सलाइट से कभी आपने? जी नहीं, रियल लाइफ में मेरा कभी नहीं हुआ। क्या उम्मीद है इस फिल्म से आपको? देखिए मैं अपने आप से उम्मीद रखता हूँ, फिल्म से उम्मीद तो जो है मेरे हाथ में ही नहीं है, और जाहिर सी बात है आप जिस काम से जुड़ते हैं आप यही चाहेंगे कि वो बिल्कुल सफल हो, लेकिन वो तो दर्शकों के हाथ में है, पूरी फिल्म कैसी बनती है उस पर निर्भर है। मेरी उम्मीद अपने आप से है कि मैं अपनी उम्मीद पर पूरी तरह से खरा उतरूँ, 100% से ज़्यादा दे पाऊँ, और खुद
को निराश न करें। थैंक यू सर।